हम इंसान हो के हम अगर बेइज्जत होने के बाद दोबारा कहीं नहीं जाते या बोलते नहीं किसी से गुस्से में, तो ये भगवान सोच लो ना क्या करेंगे। और ये तो है भी माता काली, घर मकान कर देगी खाली, हाथ हो जाएंगे खाली। सबसे ये अपील करना चाहूँगा कि पेड़ पौधे अत्यधिक लगाएं और गर्मी से निजात पाएँ। हमें नहीं आते ड्राइविंग करने, और देखेंगे अपना एक, ये मत सोचोगे यार वो लगा रहा है तो हम नहीं लगाते। ये बेनिफिट सभी के लिए है, सभी के बच्चों के लिए। पेड़ पौधे लगाओ, बहुत ज़रूरी है, अति आवश्यक। लगा के देखो, उसका एक अलग ही पुण्य मिलेगा। जो बिगड़े हुए काम है ना, बहुत जल्दी होने लगेंगे। मजाक की बात मत समझना। वारों में वार सबसे बड़ा परिवार, क्यों जी किशन जी? ये वार तो आते जाते रहते हैं, बदलते रहते हैं। आप घुसे हैं इनके आवास में। इनका अस्तित्व तो इंसान से भी पहले है, मानवता से भी पहले ये थे इस धरती पर। असली हकदार तो यही हैं। हम घुसे हैं इनके घर में, इनके एनवायरनमेंट में, हमने ख़राब करा है। दूसरे का दिल खुश रहना चाहिए, आपकी वजह से किसी की आंखों में आंसू ना आए। बस कह दी तो कह दी। वीडियो को शेयर करा करो आप लोग। मैं आपसे लाइक करने के लिए नहीं बोल रहा, मैं आपको सब्सक्राइब करने के लिए नहीं बोल रहा, लेकिन साहब हमें कुछ ना कुछ करना पड़ेगा इन भगवानों के लिए। चाहते हो कि इनका अपमान बंद हो, वीडियो को शेयर करें। ऐसे ब्रेसलेट लॉकेट्स होने तो चाहिए नहीं मेरे हिसाब से वैसे, क्योंकि ये हाथों में हम पहन के अच्छे बुरे हर काम करते हैं। लैट्रिन बाथरूम में भी जाते हैं, सब वो अच्छे बुरे काम करते हैं जो संसारिक मोहमाया में पड़ा इंसान जो सी पंगा ले लें कह रहा हूँ पंगा ले रहे हैं प्रकृति से और भगवानों से, दोनों से ही पंगा ले रहे हैं, जो कि हमारी सेहत के लिए हानिकारक। ये जीवन का सत्य है, कटु सत्य, कड़वा सच। हर हर महादेव। पेड़ पौधे लगाओ, एसी लगाओ भाई। मैं दोस्तों अपना हर दिन ना ऐसे जीता हूँ जैसे कि मेरी लाइफ का ही आखिरी दिन हो, और ऐसे ही जीना चाहिए हर इंसान को, खुश रहना चाहिए। आज थोड़ा सा डर गया था मैं, भयंकर वाला डर गया था। भयंकर जिसे कहते हैं ना, वो वाला डर गया था। बताऊँगा क्यों डरा था। डर गया था बस मैं, ऐसा ही वाला भगवान तो है ही वो, मतलब देख लेंगे भगवान अब कैसे करेंगे। और दोस्तों हो चुकी है एक और नए दिन की शुरुआत। आपका और महादेव जी का दिल से धन्यवाद जो एक और दिन दिया हमें सेवा करने के लिए। तो करते हैं आज की वीडियो की शुरुआत लेके महादेव का नाम, हर हर महादेव। और दोस्तों हूँ मैं अपना गुरु गोविंद सिंह यूनिवर्सिटी वाले रोड पे, जो सीधा विवेक विहार की ओर जा रहा है। मैं आया हूँ उधर से, सामने से रोड सर्च करता हुआ जाता हूँ और देखा कुछ भगवानों की मूर्तियाँ और तस्वीरें पड़ी हैं गंदगी में। ये उठाते हैं और लेके चलते हैं अपने साथ। न जाने और कब इससे ज़्यादा गंदगी में आ जाएंगे भगवान, कुछ नहीं कह सकते। बाकी देखते हैं महादेव क्या कराएंगे इस जीवन चक्र और जीवन काल में। करते हैं, पानी का भी टाइम हो रहा है। हर हर महादेव। एक राधा कृष्ण जी और कुछ मूर्तियाँ यहाँ पर भी हैं, लेते हैं इन्हें भी और चलते हैं, देखते हैं क्या होता है। चैंटियों का माल लगा है, चैंटों का, इनसे बच के रहना पड़ेगा भाई। हर हर महादेव, नहीं तो उधेड़ देंगे। और चलते हैं, इन भगवानों को न जाने कब गंदगी में आ जाएंगे, और जो कि सही नहीं है। रोड सर्च करने का टाइम आ गया है पूरा, दोनों साइड सर्च करेंगे एक दिन समय निकाल के। काफ़ी लंबा रोड है और देखते हैं बाकी महादेव क्या कराएंगे। हर हर महादेव। दोस्तों चैंटों ने इसमें बिल बना लिया है और ये यहाँ से इसको छोड़ नहीं रहे हैं, बाकी इसको यहीं रख देते हैं और देखते हैं फिर क्या होता है। क्षमा करना, इसको यहीं फिक्स कर दिया और चैंटे ने काट लिया मेरे, देखो। अरे भाई जा दोस्त, जा यार, कहाँ छोड़ूं तेरे को, जा तू अपने ही चला जा भाई, चला जा, जा चला जा यार। तो उन्होंने शायद उसके बच्चे दे दिए मूर्ति के अंदर, घोंसला बना रखा है। और देखते हैं फिर चलते हैं, दूसरी सेवा करते हैं। इसको छोड़ दिया इस मूर्ति को भगवान भरोसे। भगवान तो है ही वो, मतलब देख लेंगे भगवान अब कैसे करेंगे, अब क्या करता है। चलो चलते हैं और सर्च करते हुए चलते हैं, पानी का टाइम हो रहा है। हर हर महादेव। और दोस्तों थोड़ा सा आगे चल के रुका था, देखता हुआ जा रहा था, तो कुछ तस्वीरें महसूस हुई, लेकिन ये किसी के फैमिली मेम्बर्स की हैं, जो कि लोग बाग अपने फैमिली मेम्बर्स की भी फ़ोटो फेंक देते हैं। इंसान कितना गिर चुका है कुछ नहीं कह सकते। बाकी देखते हैं, रोड सर्च करते हुए चलते हैं, और कोई भगवानों की तस्वीरें मूर्तियाँ ऐसे गंदगियों में मिलेगी, वहाँ कुछ रखी है आगे, उनको लेते हैं और चलते हैं। ऐसे रोड पर इनकी दुर्गति करने के लिए नहीं छोड़ेंगे। हर हर महादेव। माँ काली के दर्शन, जय माँ काली भद्र काली।
करना अपने बच्चों को क्षमा माता। बाकी देखते हैं, थोड़ा सा और सर्च करते हैं, कुछ मिलता है तो। पीछे पड़ी है लक्ष्मी गणेश जी की मूर्ति, तस्वीर, सॉरी, लक्ष्मी माता आ जाओ। और लेके चलते हैं इनको अपने साथ। भाई साहब पानी लगा रहे हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। और सभी लोगों को सोचना चाहिए, गर्मी इतनी पड़ रही है कि थोड़ा थोड़ा पानी भी लगा देंगे आप, बहुत है, काफ़ी अच्छी बात है। जो पर्यावरण में कुछ लोग लगे हुए हैं, ये सुबह पानी लगाते हैं भाई साहब, अब उस पौधों में लगाने जा रहे हैं उस साइड रोड के, जो कि बहुत अच्छी बात है। सभी ऐसे सोच लें तो हमारा जीवन हरा भरा हो जाएगा। हर हर महादेव। और दोस्तों बस दिलशाद गार्डन पार्क पहुंचने वाला हूँ। रास्ते में एक छोटा सा मंदिर मिला जहाँ पर काफ़ी सारी मूर्तियाँ व तस्वीरें पड़ी हैं भगवानों की। काफ़ी समय से इनको उठाते हैं और चलते हैं लेके अपने साथ, देखते हैं और कहाँ कहाँ क्या क्या सेवा कराएंगे महादेव। तो सारी तस्वीरें व मूर्तियाँ उठाते हैं और लेके चलते हैं आप जल्दी, क्योंकि पानी का समय हो रहा है। और ये सारी तस्वीरें यहाँ से उठाने के बाद आपको सीधा पार्क में मिलूँगा। हर हर महादेव। और दोस्तों आ चुके अपने पार्क में और करते हैं महादेव का जल अभिषेक। हर हर महादेव। क्षमा करना महादेव अपने बच्चों को। हर हर महादेव। और करते हैं, पानी आ चुका है, लगाते हैं पौधों में पानी, झाड़ पैड़। बस जल्दी आगे भगने की वजह से, ज़्यादा भाग दौड़ करने की वजह से सांस फूल जाता है। बस सोचता हूँ कि 1 मिनट का भी पानी वेस्ट ना हो, वो काम आ जाए कहीं ना कहीं। और इनमें लगाते हैं पानी अच्छी तरीके से, ज़्यादा धूप में रहते हैं। बाकी क्या कराएंगे महादेव, पार्क को बनाएंगे खूबसूरत और देखते हैं क्या होगा। हर हर महादेव। और दोस्तों पानी लगभग लगा ही रहे हैं हर पौधे में। आज मौसम थोड़ा सा अच्छा है, बादल छाए हुए हैं, ज़्यादा धूप लग नहीं रही है। और भगवान से उम्मीद करता हूँ जल्दी थोड़ा बहुत बारिश कर दें, पर्यावरण में लोगों को ठंडक सी मिले। कुछ पौधे जो ख़त्म हो रहे हैं, जो मुरझा रहे हैं, करोड़ों खरबों पौधे, उनको थोड़ा सा राहत मिल जाए, पानी मिल जाए। क्योंकि रोड साइड भी इतने पौधे हैं जिन्हों की केयर नहीं हो पाती, जो सिर्फ बारिश के पानी पर ही ज़िंदा रहते हैं। वो ऊपर से वैसे छिड़काव सा कर देते हैं, बस वो कुछ नहीं, उनको भर के पानी चाहिए। लेकिन वो कहीं कहीं होता है, एरियो के हिसाब से होता है, हर जगह नहीं होता। बाकी आज थोड़ा सा डर गया था मैं, भयंकर वाला डर गया था, भयंकर जिसे कहते हैं ना, वो वाला डर गया था। बताऊंगा क्यों डरा था। डर गया था बस मैं, ऐसा ही वाला। हवा ख़राब हो गई थी मेरे ना, जो मेरी वो होती है ना, क्या कहते हैं उसको, कलेजा यहाँ आ गया था। डर गया था मैं सच में। चलो, बाकी जब आप लोग हैं साथ और महादेव है साथ, तो डरने की क्या है बात। हर हर महादेव। किशन भाई आ गए हैं और पानी लगा रहे हैं पूरे पार्क में। इन एसीओ की सर्विस करते हैं हम रोज़ सुबह आके, और देखते हैं क्या होता है। हर हर महादेव। थोड़ी सी करते हैं एक्सरसाइज, आपको भी दिखाते हैं कैसे होती है एक्सरसाइज।
एक्सरसाइज करते रहना चाहिए और थोड़ा सा फिटनेस बनी रहती है। लेकिन जब से ये काम कर रहा हूँ मेरा 4 से 5 किलो वज़न ख़त्म हो चुका है, लॉस हो चुका है, जो कि बहुत अच्छी बात है मेरे लिए। करेंगे थोड़ा सा और वर्कआउट। हर हर महादेव। हाँ किशन। और दोस्तों, जो मेरे डर का कारण था, जिस डर की वजह से मैं एकदम शॉक हो गया, पीछे हट गया मैं एक कदम और मेरा कलेजा भी मुंह को आ गया था। उसका जो डर था वो दिखाता हूँ क्या डर था। वो था ये जैसी मैंने तस्वीर हटाई ना, ये शिवलिंग अभी तो लाते हुए खंडित हो गया है। ये ना, ये एकदम जैसे मैंने वहाँ से तस्वीर हटाया था ना, अभी मंदिर है छोटा सा, एकदम से फन ऐसे निकल के आया। उस टाइम तो ये काला था, धूल मिट्टी में पूरा सना हुआ था और मैं डर गया। मैंने कहा आज हो गया काम बंटी तेरा। मैंने कहा किंग कोबरा, बेबी कोबरा आज मिल गया। बाकी ये फ़न ऐसा ही लग रहा था बिल्कुल जैसे सांप हो, और मैं वाकई में डर गया। जैसी मैंने तस्वीर हटाई, ये ऐसे मेरी तरफ को यूँ आए, हाथ की तरफ को, मैं डर गया। मैंने कहा हो गया काम। बस ये डर का कारण था। मैंने कहा यार पता नहीं क्या होगा आज, यही था बस। बाकी जैसा महादेव कराएंगे मंजूर होगा, हंसकर कबूल होगा। और मैं दोस्तों अपना हर दिन ना ऐसे जीता हूँ जैसे कि मेरी लाइफ का ही आखिरी दिन हो, और ऐसे ही जीना चाहिए हर इंसान को। खुश रहना चाहिए, दुखी रह ले, अपने मन में रह ले, कोई बात नहीं, वैसे रहना नहीं चाहिए। खुश रहना चाहिए, हंसते रहना चाहिए। दुख परेशानी आती जाती रहती है, कोई दिक्कत नहीं। परेशानी लेने से अगर किसी समस्या का समाधान निकल जाए और वो परेशानी ख़त्म हो जाए तो बिल्कुल परेशानी टेंशन लो। बाकी मेरा मानना है कि खुश रहो, हर दिन ऐसे जियो कि जैसे तुम्हारा लास्ट दिन है ज़िंदगी का। कल का सुबह हम देख पाए ना देख पाए नहीं पता होता, क्योंकि मैंने कुछ लोगों को ऐसे जाते हुए देखा है जो ठीक ठाक थे और कहते थे कि कल ये काम करना है, लेकिन वो कल देख ही नहीं पाए। ये जीवन का सत्य है, कटु सत्य, कड़वा सच। हर हर महादेव। पेड़ पौधे लगाओ, एसी लगाओ भाई, और अत्यधिक एसी लगाओ। एसी बोले तो पेड़ लगाओ, नेचुरल। आपको एसी की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सब कुछ प्रकृति अपने आप सेट कर लेगी, ठीक कर लेगी। बस पेड़ पौधे लगाते रहो, अपने बच्चों के लिए लगाइए, आपसे यही कहता हूँ। और भगवानों को ऐसे ना फेंकें। हम इन दोनों चीज़ों से ही पंगा ले लें कह रहा हूँ पंगा ले रहे हैं, प्रकृति से और भगवानों से, दोनों से ही पंगा ले रहे हैं, जो कि हमारी सेहत के लिए हानिकारक होगा। हर हर महादेव। और दोस्तों कहना चाहूँगा, मैं काफ़ी दुख होता है मेरे को, महादेव को भाई तांडव मत मचवाओ। इनको गुस्सा आ गया ना तो बस त्राही हो जाएगी और दिक्कत हो जाएगी बहुत ज़्यादा। तो बस यही कहना चाहता हूँ कि भाई ऐसे भगवानों की बेकदरी ना करें मेरे भाई। भोले के पुजारियों, भोले के भक्तों, भोले के बच्चों, ये सृष्टि इन्हीं की रची हुई है। और ये जब भी थे, जब कुछ नहीं था, ये अब भी हैं, और ये जब भी रहेंगे जब कुछ नहीं रहेगा। ये अनंत हैं, ये सत्य हैं, ये हमेशा रहेंगे और रहेंगे। हर हर महादेव। सम्मान करो, इनकी तीसरी आंख मत खुलवाओ भाई। क्रोध आ गया ना तो फिर तुम्हें पता ही है क्या होएगा फिर। हर हर महादेव। इनको साफ़ करते हैं थोड़ा सा, फिर देखते हैं क्या होता है। प्लास्टिक के हैं और प्लास्टिक की मूर्तियाँ बिल्कुल ना लें, ये सही नहीं रहती। प्लास्टिक की मूर्तियाँ बिल्कुल ख़राब होती हैं, आपका कोई फ़ायदा नहीं है प्लास्टिक की मूर्तियों का। प्लास्टिक की मूर्तियों का बहिष्कार करें, कच्ची मिट्टी से निर्मित मूर्तियाँ लें। हर हर महादेव। कहना चाहूँगा आप सभी से, सभी भगवानों को जो मानते हैं, किसी भी भगवान को मानते हो, किसी भी धर्म के हों, ऐसे ब्रेसलेट, लॉकेट्स होने तो चाहिए नहीं मेरे हिसाब से वैसे, क्योंकि ये हाथों में हम पहन के अच्छे बुरे हर काम करते हैं। लैट्रिन बाथरूम में भी जाते हैं, सब वो अच्छे बुरे काम करते हैं जो संसारिक मोहमाया में पड़ा इंसान करता है, घर गृहस्थी में पड़ा इंसान पड़ता है। तो ऐसे गुरुजी के या किसी भी भगवान के प्रोडक्ट हों, लॉकेट हों, मत ख़रीदें आप, क्योंकि पहनने के बाद हम सब उसको उतारेंगे तो नहीं, बार बार टॉयलेट भी जाएंगे, लैट्रिन भी जाएंगे, सोएंगे भी, जागेंगे भी, खाएंगे भी, नहाएंगे भी, सब कुछ। तो ऐसे प्रोडक्टों पे बैन लगना चाहिए, ऐसे प्रोडक्ट ना ख़रीदें।
हमारे साथ साथ भगवान भी गंदी जगहों में जाते हैं, गंदे कामों में लिप्त हो जाते हैं। गलत है ऐसे। ये भगवान सिर्फ मंदिर की शोभा के लिए ही हैं और हमेशा ये मंदिर में ही अच्छे लगते हैं। गुरुजी को शुक्राना, और इनके भक्तों से कहना चाहूँगा गुरुजी का ऐसे अपमान ना करें। हर हर महादेव। वीडियो को शेयर करें। और कहना चाहूँगा अपने सभी भाइयों से, दोस्तों से, माताओं और बहनों से, और ऐसे भगवानों को, ये काफ़ी लंबे समय से रोड पर पड़ी थी कुछ मूर्तियाँ जो काफ़ी ख़राब हालत में इस टाइम। वीडियो को शेयर करा करो आप लोग। मैं आपसे लाइक करने के लिए नहीं बोल रहा, मैं आपको सब्सक्राइब करने के लिए नहीं बोल रहा, लेकिन साहब हमें कुछ ना कुछ करना पड़ेगा इन भगवानों के लिए। चाहते हो कि इनका अपमान बंद हो, वीडियो को शेयर करें। ऐसा करने से बचें। कोई भी भगवानों की मूर्तियां हों, कच्ची मिट्टी की मूर्ति लें सबसे पहले। दूसरा, अगर खंडित होती है किसी कारणवश तो उसको भूमि विसर्जन कीजिए, भूमि समाधि दीजिए। आने वाले समय में आपको उसका बेनिफिट मिलेगा, उससे डबल बेनिफिट मिलेगा। जो जितना पूजा करके नहीं मिलता उससे डबल बेनिफिट मिलेगा। कि लास्ट में अगर हम भगवानों को सम्मान नहीं कर पाएंगे पूरी साल या 6 महीने या 10 साल कोई हमारी मूर्ति रखी है, और फिर हम उनको ऐसे रोड साइड कहीं फेंकेंगे तो सारा हमारी सेवा विफल हो जाएगी। इसीलिए कहना चाहता हूँ कच्ची मिट्टी की मूर्तियाँ लें, प्लास्टिक की मूर्ति बिल्कुल भी ना लें। करते हैं इन मूर्तियों की कटिंग और करते हैं 2 पौधों का निर्माण प्रकृति में। आप सभी के लिए, मेरे चाहने वालों के लिए, मेरे सभी देशवासियों के लिए 2 पौधों का निर्माण करते हैं आज। हर हर महादेव। और ये वो शेषनाग जी हैं जिनसे मैं डर गया था, भयंकर वाला, बहुत भयंकर डर गया था मैं आज सच में यार। तो भाई कहना चाहूँगा काली माता के बच्चों से कि भैया माता का थोड़ा सा सम्मान करो, ध्यान करो। ऐसे कहीं भी मत छोड़ के आओ मेरे भाई। जो लोग मेरे भाई ऐसा काम करते हैं, गलती सुधार लो, कोई दिक्कत नहीं है। बार बार एक ही चीज़ को करते रहोगे यार। हम इंसान हो गए, हम अगर बेइज्जत होने के बाद दोबारा कहीं नहीं जाते या बोलते नहीं किसी से गुस्से में, तो ये भगवान सोच लो ना क्या करेंगे। और ये तो है भी माता काली, घर मकान कर देगी खाली, हाथ हो जाएंगे खाली, फिर बोलोगे जय काली कलकत्ते वाली। तो बस यही कहना चाहूँगा कि भगवानों का सम्मान करें, ऐसे कहीं भी गंदगी में ना फेंकें। कहीं ना कहीं इसका दुष्परिणाम भुगतना पड़ता है और अच्छी बात नहीं है। हर हर महादेव। और दोस्तों बंदर काफ़ी परेशान कर रहे हैं, पार्क में आ जाते हैं, घुस जाते हैं। लेकिन एक्चुअल में देखा जाए तो इनके लिए हम बंदर हैं, हम घुसे हैं इनके आवास में। इनका अस्तित्व तो इंसान से भी पहले है, मानवता से भी पहले ये थे इस धरती पर। असली हकदार तो यही हैं। हम घुसे हैं इन्हों के घर में, इनके एनवायरनमेंट में, हमने ख़राब करा है। ये घुसपैठिया नहीं है, घुसपैठिया हम हैं। बाकी देखते हैं क्या होता है और क्या कराएंगे महादेव। अरे चलते हैं, काम करते हैं शुरू, पौधा लगाते हैं। घुसपैठिया हम हैं, ये बंदर नहीं। हर हर महादेव। तो दोस्तों मूर्तियाँ तस्वीरें लगा दी हैं, इसमें एक गुडेल का निर्माण कर रहे हैं और थोड़ा सा पानी पहले डाल रहे हैं ताकि पौधा नमी पकड़ ले, थोड़े लंबे समय तक चले। आज है शनिवार, कल हो जाएगा इतवार, सोम मंगल बुध बृहस्पति, ये दिन ऐसे चलते रहेंगे। और ठीक रहे सभी का परिवार, सबसे बड़ा है परिवार। वारों में वार, सबसे बड़ा परिवार। क्यों जी किशन जी? ये वार तो आते जाते रहते हैं, बदलते रहते हैं। आप अपने परिवार की सलामती के लिए पेड़ पौधे लगाएं। ये मत सोचोगे यार वो लगा रहा है तो हम नहीं लगाते। ये बेनिफिट सभी के लिए है, सभी के बच्चों के लिए। पेड़ पौधे लगाओ, बहुत ज़रूरी है, अत्यावश्यक। लगा के देखो, उसका एक अलग ही पुण्य मिलेगा। जो बिगड़े हुए काम है ना, बहुत जल्दी होने लगेंगे। मजाक की बात मत समझना। जो काम काफ़ी टाइम से अटके हुए ना, प्लांटिंग करो, भगवानों की सेवा करो। दिल मत दुखाओ किसी का, अपना दिल दुखा लो, कोई बात नहीं है। दूसरे का दिल खुश रहना चाहिए, आपकी वजह से किसी की आंखों में आंसू ना आए। बस कह दी तो कह दी। और कर दिया है एक और पौधे का निर्माण जो जल्दी इस पार्क को खूबसूरत बनाएगा और हरा भरा करेगा। हर हर महादेव। दोस्तों हमारे अमित भाई जी ने गाड़ी ली है और किशन जी ड्राइविंग कर रहे हैं। जाओ जी किशन जी। और हमारे किशन जी चल दिए हैं, अच्छी बात है। किशन भाई को आती है ड्राइविंग करनी, हम भी सीखेंगे। हमें नहीं आती ड्राइविंग करनी। और देखेंगे, अपना एक पौधा लगा दिया, एक और पौधा लगाएंगे, जो कि बहुत अच्छी बात है। ड्राइविंग आती है मेरे को,
50% समझ लो। सीखी थी, फिर काफ़ी टाइम तक चलाई नहीं क्योंकि गाड़ी हमारे पास है नहीं, 4 व्हीलर, 2 व्हीलर है। बाकी समय होगा तो लेंगे, कोई बड़ी बात नहीं है। जब चीज़ आ जाती है हाथ में तो इंसान सब कुछ सीख जाता है। हर हर महादेव। पौधे का निर्माण करने के बाद किशन भाई आ गए हैं गाड़ी चला के लॉन्ग ड्राइव पे से, और पानी लगा रहे हैं एक पौधे में। फिर दूसरे पौधे का निर्माण करेंगे आप लोगों के लिए, आप सभी के लिए। जल्दी करेंगे, करते हैं, चलो। का निर्माण आप लोगों के सहयोग से, और ये मेरे किशन भाई अब करेंगे इस स्पीच देते हुए करेंगे एक दूसरे पौधे का निर्माण। भगवानों की मूर्तियां व तस्वीरें लगा दी हैं। हर हर महादेव। क्षमा करना भगवान अपने बच्चों को, और जल्दी ये इस पार्क को खूबसूरत बनाएगा। और देखते हैं, छोटा मोटा कुछ काम निपटाएंगे आज यहाँ पर। और आप सभी से ये कहना चाहूँगा कि अपने जीवन में साल में चाहे एक ही लगाएं, एक ऐसा वृक्ष लगाएं, पौधा लगाएं जो प्रकृति में कुछ सहयोग दे। ये आने वाले समय में हमारे लिए, पूरी मानव जाति के लिए और सभी के बच्चों के लिए इसका बेनिफिट सभी को मिलेगा। अगर सभी ऐसे सोचने लगे तो बहुत अच्छी बात है। जैसे कि मैंने सुबह आपको दिखाया था, जहाँ से मैं रोड साइड भगवानों की मूर्तियाँ ठा रहे थे, वहाँ बोतलों से पानी लगा रहे थे। कुछ सज्जन हैं नेचर लवर जो कर रहे हैं। बाकी सबसे यही अपील करना चाहूँगा कि पेड़ पौधे अत्यधिक लगाएं और गर्मी से निजात पाएँ। तो यही थी आज की वीडियो, यही थी आज की सेवा। करते हैं वीडियो को समाप्त। लेके महादेव का नाम। हर हर महादेव।